years ago, we made a tryst with destiny. And now the time comes when we shall redeem our pledge. Not wholly or in full measure, but very substantially. At the stroke of the midnight hour, when the world sleeps, India will awake to life and freedom. And with these powerful words, Pandit Jawaharlal Nehru, the first Prime Minister of the independent India, addressed the Indian Constituent Assembly in the Parliament just before midnight on August 15, 1947. Freedom demands sacrifice, and it is not the thing that we achieve once and forget. Which is why every year since the last 75 years, we celebrate our Independence Day, and in doing so, we remember the sacrifices made by our great leaders to give us freedom that we now enjoy. Respected dignitaries, invited guests, staff and students of MAHE, a very good morning to all of you. As we have gathered here today to commemorate our nation's 75th Independence Day, it is my absolute pleasure to welcome you all to this celebration of Azadi Ka Amrit Mahotsav. My name is Nikita Lorraine Menezes, and I will be taking you through this event. We have planned several events today in celebration of our nation's 75th Independence Day. We have conducted several different competitions, including poster competition, debate, and quiz competition, which we'll be conducting today after the stage function. In addition to these competitions, the Constituent Colleges of MAHE will also be conducting several different competitions like slogan writing, monologue, acting, skit, etc. in their college premises. And along with these competitions, we also have displayed the posters that are done by our students who have participated in the poster writing competition. You can please have a look after the stage function. It's right behind the stage displayed. And we also have displayed the 75 stamps of our freedom fighters by Mr. Lakshmi Narayan Naik, a staff of International Center for Applied Sciences. It is right there. You can please have a look. He's an avid philatelist and a numismatic, and he has collected these 75 stamps in honor of our 75 freedom fighters who have fought for the independence of India. Before we begin the stage function, I would like to acknowledge the presence and extend a warm welcome to our Vice Chancellor, Lieutenant General Dr. M.D. Venkatesh. And many more dignitaries who will join us in a short while, here and online. Thank you for accepting our invitation and being a part of this event. Dance is a medium of reflection that opens the soul to insight and strength. I now call Ms. Sandhya, a student of Department of Commerce, Manipal, to present our prayer before the Almighty through a prayer dance. I request all of you to please remain seated. Thank you.
Sandhya, for the graceful dance performance. On this occasion, we are honored and delighted to have esteemed dignitaries and invited guests in our attendance. And I request Dr. Geeta Maya, the Director of Student Affairs and the coordinator for the Nasha Mukt Udpi Abhiyan, to welcome our august gathering. Very good morning to all of you. I deem it an honor to welcome all of you to the celebrations of the Azadi Ka Amrit Mahotsav 2022 with the theme Nashe Se Azadi. We are extremely happy that the Ministry of Social Justice and Empowerment, Government of India, has recognized MAHE as one of the institutions that has been at the forefront of the nationwide government project Nasha Mukt Bharat Abhiyan. On this occasion, 75 campuses across the nation are participating on a single day in order to conduct a concerted campaign against the menace of substance abuse. At the outset, I welcome the Honorable Union Minister of Social Justice and Empowerment, Dr. Veerendra Kumar, who will be joining us online later. I extend a very cordial welcome to him and thank him for consenting to address us and share the panel discussion later. I also welcome the respected officials from the Ministry of Social Justice and Empowerment who will join us later in online mode. It's my pleasure to welcome our esteemed Vice Chancellor, Lieutenant General M.D. Venkatesh, on this happy occasion. Very warm welcome to you, sir, and thank you for consenting to preside over this function. A special welcome to Mr. S.P. Carr, Director, PR and Media Relations, MAHE. Very warm welcome to you, sir. Cordial welcome to
Dr. Vidya Saraswati, Associate Dean, Dr. Somshekhar Bhatt, Joint Director, MIT, and faculty coordinators from various institutions of MAHE. On this occasion, we have arranged for an exhibition of 75 postal stamps depicting renowned freedom fighters of India. I extend a cordial welcome to the exhibitor, Mr. Lakshminarayan Naik from ICAS MAHE Manipal. I also extend a warm welcome to all the MAHE officials, heads of institutions, faculty coordinators, student participants from various institutions of MAHE in and around Udupi, and all distinguished guests. Thank you. Thank you, Dr. Geeta Maya. And on behalf of all of us present here, I also extend a warm welcome to you. Shubham Jyoti Kalyanam, Arogya Dana Sampada, Shatru Buddhi Vinashaya, Deepo Jyoti Namostate. It is our custom to begin every function by lighting a lamp to bring us success in all our ventures. I now request our dignitaries to light the lamp and formally inaugurate this function. Vakratunda Mahakaya Surya Koti Samaprabha Nirvignam Kurume Deva Sarvakareshu Sarvada Any project that we implement at MAHE has always had the unstinted support from our Vice Chancellor, Lieutenant General Dr. M.D. Venkatesh. An ENT surgeon with 38 years of service in the armed forces, Lieutenant General Dr. M.D. Venkatesh has contributed significantly in the field of medical education, having published several papers in the field of otorhinolaryngology. Prior to joining MAHE Manipal, he was a Vice Chancellor of Sikkim Manipal University, and it was under his leadership that SMU achieved the recognition as a leading private university in India. Sir, we are truly honored and delighted by your presence today. May I please request you to address the gathering? Very good morning to everyone present here, and warm greetings to all of you as we celebrate Azadi Ka Amrit Mahotsav at the clarion call of our Honorable Prime Minister, Sri Narendra Modi. The entire year we have been celebrating various events in commemoration of the 75 years of India's independence. Honorable Union Minister of Social Justice and Empowerment, Dr. Virendra Kumar, officials from the Ministry of Social Justice and Empowerment, faculty, students, and officials from the university, and guests, I'm extremely happy to be present here today and extremely happy that Ministry of Social Justice and Empowerment has recognized MAHE as one of the institutions that have been in the forefront of nationwide government project Nasha Mukta Bharat Abhiyan. On the occasion of celebrating Azadi Ka Amrit Mahotsav 2022, MAHE has been selected to be part of this program held today across 75 campuses in a single day, in order to conduct a concerted campaign against the menace of substance abuse. I'm honored and privileged to be with you all on this occasion. And at the outset, let me offer my warm greetings and hearty congratulations to Dr. Geeta Maya and a dedicated team from the Department of Student Welfare for all their dedicated efforts throughout the previous year, which have culminated in this recognition by Government of India. It was in March 2021 that we were entrusted with a high priority year-long project titled Nasha Mukta Bharat Abhiyan,
funded by the Ministry of Social Justice and Empowerment, Government of India, to combat drug abuse, illicit drug trafficking in the Mahe campus and surrounding areas of Udupi district. Under the aegis of Nashamukta Bharat Abhiyan, our project titled Nashamukta Udupi Abhiyan, involving young leaders from Mahe, most of them students, has been successfully carried out by the Department of Student Affairs, Mahe, with the support of the entire Mahe team. The entire university stood behind this campaign as we understood the importance of getting rid of substance abuse and drug addiction in the campus and in our community around Mahe. Today's program is an important platform to highlight our achievements in this regard. As we are all aware, substance abuse is amongst the most complex problems that we face today, with a wide-ranging impact on the well-being of our students in particular and the community in general. Since this addiction or dependence begins at a very young age, we felt that it was important that our young student leaders take this effort and educate their peers and initiate the process of resisting substances which cause addiction. Hence, sensitizing and educating our own students was the first important step, as this would only make them feel part of the cause, but also ensure that the future generation do not face these harmful effects. Our project took a twofold direction, training students to identify fellow peers who are victims of this addiction and also empowering them to reach out to the rural community, thus reducing the substance abuse on the campus in the district, in particular and in the country as a whole. With immense satisfaction and pride, we have witnessed a plethora of activities led by Director of Student Affairs and our team, which will be placed before you in detail shortly by Dr. Geeta Maya. At this instance, I wish to place on record my sincere gratitude to Ministry of Social Justice and Empowerment for reposing faith in Mahe and entrusting us with this Nashamukta Bharat Abhiyan project. It is an honor for us, and it has been a fulfilling and enriching experience reaching out to student leaders, getting them get involved in the process of eradicating drug abuse and substance abuse in the campus and in our community. At this time, let us again take a pledge to rid of this drug abuse and substance abuse in our campus and help the community also to get out of this menace. Together, we can ensure that the entire student and local community can live health in health, dignity, and peace, and achieve prosperity, not only for themselves, but also for the nation as a whole. Thank you very much, and Jai Hind. Thank you, sir. Your continued support and encouragement in all our activities is truly invaluable to us. There are many ways to raise awareness. We can have talks, seminars, webinars, competitions, etc., etc. But there is nothing more thrilling or more enriching than watching students perform a play in front of you. And now we have the students of Manipal College of Dental Sciences, Manipal, ready to present a street play before us. Over to you. देख लेते हैं।
ब्रेकिंग न्यूज, पंजाब में पाए गए नौजवान युवक नशे में धुत। राज्य में बढ़ते हुए नशे में धुत युवाओं की संख्या को लेकर हुई सरकार चिंतित, साथ ही आसपास के राज्य में बढ़ते हुए आंकड़े बने चिंता का विषय। क्या यार हट। आज की सनसनीखेज खबर, शहीदे और जाने माने बॉलीवुड सुपरस्टार के बेटे देर रात पाए गए ड्रग्स और नशे करते हुए। इस खबर के सामने आने के बाद देखते हैं कौन कौन बड़ी बड़ी हस्तियों का हो गया इस ड्रग्स के मामले में पर्दाफाश। यार ये सब नशेड़ी हैं। पूछता है भारत और मांगता हूँ मैं, मुझे ड्रग्स दो, ड्रग्स दो, ड्रग्स दो, मुझे चरस लाओ, गांजा लाओ, एमडी में लाओ, एक्सटेसी लाओ, मुझे ड्रग्स दो। भाई ला दो, इसको कोई ड्रग्स दे दो। देश के बड़े नामी और प्रसिद्ध बिजनेस टाइकून के कार्गो शिप में पाए गए 1500 किलो के अवैध नशीले पदार्थ, एनसीबी की परी रेड। अब देखना होगा क्या होता है आगे इस मामले में। नशे के बाजार में है सब डूबा हुआ और हर जगह होती है इसकी चर्चा, पर सबको जान के भी किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। पिछले कई दिनों से ऐसी खबरें देख के मैं परेशान हो गई हूँ। अब तो मुझे थोड़ा डर सा लगता है इस देश के भविष्य के बारे में सोच के। यार पर हम कर भी क्या सकते हैं। ओए तुझे पता है आज तो वैसे गुलाब जामुन है। हाँ यार ये सब तो चलता रहेगा, चल गुलाब जामुन खाते। चल चल भाई क्या ट्रिप थी। वही ना यार, मजे ही आ गए। मेरे दिमाग में तू वही वाला गाना बज रहा है। कौन सा गाना बे? सारी उम्र हम फूफते ही रहे, एक कष्ट तो हमें लेने दो, लेने दो। अरे शिव शंकर ये सब क्या है, ये क्या लगा रखा है तुम दोनों ने नशे कर रखे हैं। इसे नशे नहीं, इसे मजे कहते हैं। कोई मजे नहीं कहते। और कब से कर रहे हो तुम लोग ये सब? कब से का तो याद नहीं, लेकिन आज भी वो दिन याद है जब पहली बार किया था। दास्ता है ये वो एक नालायक लड़के की, जो कॉलेज में हुआ नशे का दीवाना। करा चरस और गांजा, दारू की धुत में बेहाल, हरी पत्ती आंखें है लाल। इनके साथ आपकी पुरानी यादें ताजा हो गई होंगी। ओ सॉरी, पुरानी नहीं, अब तो वीकेंड आ रहे हैं ना। हाँ कॉलेज से ही तो ये सब शुरू होता है, पहला फर्स्ट शुरुआत कॉलेज से ही तो हम सारी वर्ड्स एसोसिएट करते हैं। वो पहला कश, वो पहली सिप, वो पहला ट्रिप, मासूम का मुखौटा पहन के जिंदगी कभी आईना बन जाता है, हमें पता भी नहीं चलता। There are times when that little voice in your head desperately wants you to stop extending your hand towards that roll joint, but your mind has given up. That first time of yours will have a second and a third and the 10th and the 100th, and you won't even realize it, because now you're not thinking. क्योंकि अब तो बहुत देर हो चुकी है। नहीं, अभी देर नहीं हुई है, अभी भी वक्त है, क्योंकि मदद आपके चारों ओर है। भाई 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 भाई, वीकेंड आ रहा है, कुछ सीन बनाते हैं। सीन छोड़, ट्रिप बनाते हैं। अरे भाई लो, ए इधर। अरे इन्हें भी ले चलते हैं, ये भी तो जरा करे कॉलेज के असली मजे।
क्या सीन, क्या ट्रिप, मुझे समझ नहीं आ रहा सर। अबे तुझे नहीं पता? किसी भी ले चलते हैं भाई, वरना सारी जिंदगी प्रेशर ही रह जाएगा। चल चल चल, तू चल, तुझे कराते हैं मजे। शाबाश, चल। Hi Sonia, how are you babes? Achha, listen, we are still on for the third Saturday, right? I can't wait to get high with you all. And Rohan is coming, na? Haha, don't worry, I'm all set with mom for cash, yeah? Haha, love you, bye, doodles. Oh shit, mummy ka call aa raha hai. Namaste mummy ji, peri pana, kaise hai aap mamma? हाँ हाँ मम्मी, मैं बिल्कुल ठीक हूँ मम्मी। हाँ जी मम्मा, मम्मा मेरे नंबर भी ठीक आ रहे हैं मम्मी, इस बार तो डिस्टिंक्शन पक्का है। हाँ जी हाँ जी, हाँ हाँ मम्मी, मैं और मेरी सहेलियाँ सोच रहे थे कि हम एक ट्रिप पे आए। हाँ हाँ मम्मा, हाँ जी हाँ जी, मैं अपना बिल्कुल ख्याल रखूँगी मम्मा, थोड़े पैसे हो जाएंगे तो। थैंक यू मम्मी, लव यू, अलविदा। देखो ये क्या हो रहा, सब जान के अनजान है, नशे की धुत में खो रहे और भोग रहे परिणाम है। टूटे सारे रिश्ते, छूटे दोस्त यारों के साथ है, समझ न पाए जो वक्त पे बर्बाद ही हालात है। अब उठाने हैं कदम नशा से मुक्ति की ओर, ये कदम जो पीछे चुनते अंत ही अंजाम है, फिर मौत ही परिणाम है। अब उठाने हैं कदम, अब उठाने हैं कदम, अब उठाने हैं कदम, हम सब की ये पुकार है, ये वक्त की दरकार है, ये वक्त की दरकार है। Today, in this fast-paced world, there are numerous abusive and narcotic substances readily available in the market. Be it children, adults, adolescents, old people, everyone has access to these intoxicating drugs. And these drugs are available in various types and forms, be it alcohol, tobacco, cannabis, cocaine, opium, heroin, and party drugs like ecstasy, molly, marijuana, and so many more. And guys, you would be surprised to know that so many of these are so easily available to us, and we use it in our day-to-day lives, like cough and cold medicines, inhalants, painkillers, gunpowder, petrol, diesel. क्या ये सब का नाम तो सुना ही होगा ना आप लोगों ने? जी हाँ दोस्तों, हैरानी की बात है ना कि यार इन सारी चीजों से नशे होते हैं क्या? जी हाँ, लोग करते हैं और हमारे बीच ही हैं। According to a national survey done by the central government in 2019, 2.1% of the entire population of India is into drug abuse. That is approximately 2.6 crore people. So you think 2.1% of the entire population of India is less? Trust me, it is not. According to a survey by Punjab state government, out of every 1 lakh, 250 of them are drug abusers. And this is just the case in India. Whereas in a single state of Punjab, the number is around 850. Sach mein, Punjab to urta hi ja raha hai. And India ranks among world's top countries when it comes to drug-related suicides. According to a survey which was done by the central government in the year 2010, which was a decade back, this number was found to be 3,000 deaths per year. But a recent survey which was done in the year 2019 for the same thing, the figure has risen up to 7,500 deaths per year, which is a staggering number.
क्यों चौंक गए ना, या फिर मालूम था? हैरानी की बात है। बेशक हमारे देश में हर साल नशा मुक्ति दिवस मनाया जाता है, नीतियां बनाई जाती हैं, संकल्प लिए जाते हैं, दावे किए जाते हैं, वादे किए जाते हैं। देश को आजादी 75 साल पहले मिल गई थी, लेकिन आज देश को इस नशे से आजादी चाहिए। अगर हम धरातल पे देखें, इन ग्राउंड रियलिटी, नथिंग हैज बीन डन मच, ये तो फिर वही बात हो गई ना कि ना उम्मीद है ना कोई आशा है, चारों ओर निराशा है। ऐसा ही चलता रहा तो बर्बाद ये सबको कर देगा, क्योंकि नशे की यही परिभाषा है। तो फिर क्या क्या लगता है आप लोगों को, उम्मीद खत्म हो गई? नहीं, उम्मीद अभी बाकी है। माहे हैज फॉर्म्ड नशा मुक्त क्लब व्हिच एम्स टुवर्ड्स ड्रग अवेयरनेस एंड इट्स हार्म ड्रग पीयर काउंसलिंग एंड इट्स डी एडिक्शन ऑल्सो। अगर हम अभी सही वक्त पर कदम नहीं उठाए तो फिर ऐसे ही चलता रहा तो होती रहेगी इस देश की बर्बादी। और अगर हम एकजुट होकर मिलकर कदम उठाएं इसकी ओर, तो दिला सकते हैं इस देश को नशे से आजादी। Thank you, dear students, and I also thank the Dean and Associate Dean of MCODS for encouraging the students to participate in the street play. There is a naturalness to patriotism, reflecting a healthy love for what is one's own, gratitude for what one has been given, and reverence for the sacrifices made for us. I now request Mr. Suhas Kaushik, Faculty of MIT Manipal, and Mr. Mohit Ronak, student of MIT Manipal, to give a rendition of patriotic song. मेरा ये वतन शांति का उन्नति का प्यार का चमन, मेरा मुल्क मेरा देश मेरा ये वतन शांति का उन्नति का प्यार का चमन। किसके वास्ते निसार है मेरा तन मेरा मन, है वतन है वतन है वतन, जाने मन जाने मन जाने मन, ऐ वतन ऐ वतन, जाने मन जाने मन। मेरा मुल्क मेरा देश मेरा ये वतन, शांति का उन्नति का प्यार का चमन। का चलन इसके वास्ते निसार है मेरा तन मेरा मन, है वतन है वतन, जाने मन जाने मन। मेरा मुल्क मेरा देश मेरा ये वतन, शांति का उन्नति का प्यार का चमन।
अपने इस चमन को स्वर्ग हम बनाएंगे, कोना कोना अपना देश को सजाएंगे, जश्न होगा जिंदगी का, होंगे सब मगन, होंगे सब मगन। इसके पास तेरे सार है मेरा तन मेरा मन, ऐ वतन ऐ वतन ऐ वतन, जाने मन जाने मन जाने मन। थैंक यू मिस्टर सुहास कौशिक फॉर द ब्यूटिफुल रेंडिशन ऑफ द पेट्रियोटिक सॉन्ग। I request all the participants to please maintain silence for the next few minutes, because we will now be joining the program conducted by the Ministry of Social Justice and Empowerment, Government of India. As it has already been announced by Dr. Geeta Maya and also by our Vice Chancellor, we are indeed very honored to be part of the Nashe Se Azadi program, the National Youth and Student Interaction program that is being organized by the Ministry of Social Justice and Empowerment. And Mahi is one of the 75 institutions that has been chosen to conduct this program, to be a part of this program. And it's even more of an honor for us that we are one of the very few institutions that have been chosen to be a part of the panel discussion with the Honorable Union Minister, Dr. Virendra Naik. And we are now joining their program. So I request all of you to please maintain silence, keep your phones on silent mode as well, and watch the program. Thank you. Request everyone to rise for the national anthem. A very warm welcome and a very good morning to all the participants. Honorable Minister, Dr. Virendra Kumar, the Ministers of State, Secretary, Social Justice and Empowerment, all the faculty members from the esteemed universities, and all the viewers, students who have joined us from across the nation today to celebrate Azadi Ka Amrit Mahotsav with the Nasha Mukt Bharat Abhiyan. We will be starting our National Youth and Student Interaction Program with our Honorable Minister, Dr. Virendra Kumar, and other dignitaries. I would first request welcome our Secretary, Sri R. Subramanian. Honorable Minister for Social Justice and Empowerment, Dr. Virendra Kumar Ji. Honorable Minister of State, Shri Ramdas Athavale Ji, Honorable Minister of State, Shri Narayana Swami Ji, Honorable Minister of State, Pratima Bhoumik Ji, and all the Vice Chancellors, Principals, students from over 1,000 educational institutions across the country. My warm welcome to all of you on this very momentous occasion. This occasion marks the Azadi Ka Amrit Mahotsav, the 75 years of freedom, a freedom for which everybody fought. All our forefathers have fought, leaders have fought, so many people have made sacrifices. Today is an occasion to take these sacrifices forward, to ensure that the struggle for freedom is not wasted. The spark for this has to come from the universities, from the campuses, from the students, from the teachers and the educational leadership, because they constitute the future of this country.
we are in the age of demographic dividend. For about next 10, 15 years, the country is going to reap enormous benefits because we are one of the youngest countries in the world. So it is essential that the youth who are especially in the schools, colleges, are happy, are productive, are healthy, and innovative, energetic. So the entire concept of a Nasha Se Azadi has come from this particular viewpoint, that we must have our youth in the most productive way possible for the country to prosper. So in this context, you all know, many of you have participated the entire the campaign of Nasha Mukt Bharat Abhiyan, in which almost 3 crore students, youth, have participated from across the country. Today is the day, based on our honorable minister's directions, to take steps further to solidify, to consolidate the gains of the Nasha Mukt Bharat Abhiyan by taking it to the universities, to allow the universities to form sustainable structures to do this campaign against the drugs, not only in the university, but also all around. So in this, for this noble cause, all of you have come. My warm welcome to you. Sir, today we have some very reputed vice chancellors, many of them participating in this. They would also be interacting with us. So we would like to take your guidance. We would like to take your cooperation, because together we can make this happen. And I welcome you all for this function. Thank you. Thank you, sir, for your warm welcome. Nasha Mukt Bharat Abhiyan has gone from pillar to pillar, and it gained its strength from all of you participate in the field. And we value from the ministry, we value your effort. And the 2 years now since Nasha Mukt Bharat Abhiyan has started, and we would like to show a glimpses of Nasha Mukt Bharat Abhiyan activities in a very short film. You've seen the various activities that had happened in the last 2 years as a part of Nasha Mukt Bharat Abhiyan. Recently, Honorable Home Minister has given away the Best Performing State Award to the state of Madhya Pradesh. Now I would request Sri Pratik Hajela, Principal Secretary, Madhya Pradesh, to make a presentation on how the administration engaged with the educational institutions in Madhya Pradesh under NMBA. Mr. Pratik Hajela. Maniye Mantrigan aur Samajik Nyaya Adhikarita Mantralaya ke maniye sabhi varishth adhikarigan aur vishisht atithi gal jo aaj jude hain aur anya sadasya. समय बहुत कम है, इसलिए मैं सीधे अपने प्रेजेंटेशन पे जाता हूँ. और इस प्रेजेंटेशन में हमने किस तरीके से एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस के साथ में हमने एंगेजमेंट किया, किस तरीके से हम उनसे जुड़े, हमने उनको अपने साथ में जोड़ा, उसके बारे में फोकस है. हालांकि हमने यहाँ पे स्कूल और कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज, तीनों को ही एक साथ रखा हुआ है. तो राज्य स्तर पर सर, हमने हमारे विभाग के द्वारा शिक्षा के विभिन्न जो विभाग हैं सर, स्कूल शिक्षा है, उच्च शिक्षा है, हायर एजुकेशन, टेक्निकल एजुकेशन है, मेडिकल एजुकेशन है, इसके अलावा आयुष इत्यादि, जो भी जहाँ जहाँ भी उच्च स्तर के शैक्षणिक संस्थाएं हैं, उनके साथ हम जुड़े. और यह काम ज़्यादा जो है जिला स्तर पर किया गया. इसके अंदर मैं ये कहना चाहूँगा सर कि जो ज़रूरी बातें हमको समझ में आई वो यह है कि यह एंगेजमेंट जो हमारा उनके साथ में रहा, जुड़े जो हम उनसे, कंटिन्यूअस रूप से जुड़ना जो है वो सार्थक है. क्योंकि हम ने सोचा कि हमने 6 महीने में किसी एक इंस्टीट्यूशन को कवर कर लिया तो काम हो गया, ऐसा नहीं होता है सर. क्योंकि जो है हम जो मैसेज देते हैं कुछ दिनों बाद उसको रिपीट करना बहुत ज़रूरी होता है. तो किसी भी शैक्षणिक संस्था के साथ जब हम जुड़ते हैं सर, तो उनके साथ रिपीटेडली हमको एंगेजमेंट करना पड़ता है, करना चाहिए, ऐसा मुझे लगता है. और कोविड के दौरान चूंकि सर ऑफलाइन एंगेजमेंट कम रहा, एक तरीके से ऑनलाइन एंगेजमेंट हम ज़्यादा लोगों के साथ कर भी पाए,
लेकिन आने वाले दिनों में सर ये ऑफलाइन रहेगा तो मैसेज हमारी ज्यादा सशक्त तरीके से हम उनको पहुंचा पाएंगे। तो एक तो सर ये कंटिन्यूस एंगेजमेंट हमने रखा और रिपीटेड एंगेजमेंट भी किया। अब एक स्कूल में सर हमने एक सत्र के एक सेशन के स्टूडेंट्स के साथ में जब हमने एंगेज करा कुछ समय बाद वो अगली क्लास में चले जाते हैं, तो इसलिए भी जरूरी होता है कि हम जो नए बच्चे आ रहे हैं उनके साथ एंगेज करें। इस वजह से सर ये मैंने दो बातें यहाँ पे कही हैं। इसके अलावा सर तरह तरीके के इनोवेशंस नवाचार जो है वह हमने करे जिससे कि हमको अच्छे रिजल्ट भी मिले। जैसे कि सर रोको टोको अभियान हमारा रहा कि कोई अगर गुटखा खा रहा है मेरे मित्रों में से या मेरे परिजनों में से तो मैं उसको टोकूंगा या माँ बाप उसको टोकेंगे, उसके मित्रगण उसको टोकेंगे और इस तरीके से वो जो है अल्टीमेटली बाध्य हो जाता है उस काम को ना करने के लिए। तो ये रोको टोको अभियान था सर। इसके अलावा जैसे कि ड्रग्स की हमने शव यात्रा निकाली बाल मनुहार बच्चों के थ्रू मनुहार करके जिससे कि लोगों को उनको मना करने में असुविधा हो। नशा मुक्ति मित्र सर हमने बहुत सारे बनाए। इसके अलावा सर हमने जो ई प्लेज भारत सरकार द्वारा कराई गई है उसको हमने सर क्यूआर कोड के रूप में डेवलप कर लिया और उससे जो है सर ये प्लेज लेना और आसान हो गया। नेक्स्ट स्लाइड में सर मैं आपको बताऊंगा। नशा मुक्ति एम्बेसडर का सर हमने एक कंसेप्ट लाए जिले में जिसमें कि जो युवाओं से जुड़ने के लिए पर्टिकुलरली सर क्योंकि आज हमारा आज की थीम भी युवा हैं यूथ हैं, तो ऐसे युवा जिन्होंने अपनी कुछ उपलब्धियां करी हैं राज्य स्तर पे या जिले स्तर पे, उन्होंने अपना नाम कमाया है, वो अगर कुछ बात बोलेंगे तो युवा वर्ग और अन्य वर्ग जो हैं उनके साथ में जुड़ेंगे। तो एक जिले में एक पुरुषों के लिए एक महिलाओं के लिए या कहिए लड़कों के लिए लड़कियों के लिए, और चूंकि सर दिव्यांग भी हैं हालांकि उसके अंदर अन्य नशा है तो नहीं लेकिन ये गुटखा वगैरह का प्रचलन है, तो एक दिव्यांग को भी हमने ब्रांड एम्बेसडर बनाया नशी मुक्ति को लेकर। ये बार बार जो है शैक्षणिक संस्थाओं को और अन्य संस्थाओं जहाँ पे कि सर हमने अपने नशा मुक्ति के कार्यक्रम किए थे वहाँ वहाँ पे उपस्थित होकर उन्होंने नशा मुक्ति की गुहार लगाई। इसके अलावा सर यूथ को जो है ऐसी चीज़ों में हमने एंगेज करने की कोशिश करी जिससे कि वह जो है नशा की तरफ उनकी आकर्षित होने के लिए उनके पास समय ना रहे, तो उनको फिजिकल एक्टिविटीज़ जो है रिक्रिएशनल एक्टिविटीज़ जैसे कि सर मैराथन वगैरह बहुत ऑर्गेनाइज करी है। मैराथन है तो एक दिन का प्रोग्राम लेकिन सर लोग उसके लिए प्रैक्टिस करते हैं पहले से जिससे कि वो उस दिन जिस दिन मैराथन होगा उस दिन बेहतर जो है वो परफॉर्मेंस कर सकें। इसके अलावा सर अन्य प्रोग्राम जैसे कि क्विजेज हैं स्कूल कॉलेज लेवल पे या डिस्ट्रिक्ट स्तर पे और अन्य तरीके के कंपटीशन भी सर हमने इसके अंदर जोड़े जिससे कि युवा उसकी तरफ आकर्षित हों और वह जो है उनको समय भी कम रहे इससे अन्य टाइप की गतिविधियों नशा की गतिविधियों की तरफ आकर्षित होने के लिए। फिर नुक्कड़ नाटक स्ट्रीट प्लेज जो है हमने करे। और इसके अलावा सर जो हमारे कुछ दिन हैं जैसे वर्ल्ड एंटी टोबैको डे आता है 31 मई को, फिर अंतर्राष्ट्रीय दिवस आता है ड्रग्स के अगेंस्ट में 26 जून को, 2 अक्टूबर को सर महात्मा गांधी जी की जयंती है, 26 जनवरी 15 अगस्त को सर हमारे जो स्वाधीनता और गणतंत्र दिवस हैं इनका भी अवसर लेकर सर हमने कुछ कुछ प्रोग्राम्स करे जिससे कि कंटिन्यूस जो एंगेजमेंट मैं आपको बोल रहा हूँ सर वो हम कर पाए। इसके अलावा जो विभाग के अन्य प्रोग्राम होते हैं अन्य सेक्टर्स के उनमें भी सर हमने नशा मुक्ति के मैसेज को आगे ले गए क्योंकि हमें लगा कि अगर कंटिन्यूस और रिपीटेड एंगेजमेंट नहीं होगा तो शायद कुछ समय बाद लोग ये भूल जाएंगे। और ये सर कल्चरल प्रोग्राम्स के माध्यम से युवाओं द्वारा और अन्य वर्गों द्वारा प्लेज लेके, तो सर हमने क्या करा कि एक क्यूआर कोड डेवलप करा और ये क्यूआर कोड भेजने से क्या होता है सर कि वो हमारा जो भारत सरकार द्वारा जो पोर्टल है प्लेज का वो सामने आ जाता है। इसके अलावा सर हमने यहाँ पे मध्य प्रदेश के लिए एक मास्कॉट भी डेवलप करा जिसका कि नाम जीवा है सर, वो ये है। और इसको लेके सर मपेट जैसे कि जो लोग उसका सर पहन लेते हैं तो एक बड़ा लेवल का जीवा आ जाता है और इस जीवा को ही लेके सर हमने
क्रिएटिव्स भी बनाए, ऑडियो विजुअल क्रिएटिव्स भी बनाए। माननीय मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश सर, वह नशा मुक्ति के लिए बहुत सक्रिय हैं और 2021-27 जनवरी को रतलाम जिले में 53,000 सर 53,000 लोगों को एक साथ नशा मुक्ति की शपथ उनने दिलवाई थी और उनके द्वारा हमको अन्य विभागों से सक्रिय भागीदारी भी प्राप्त हो रही है। तो सर इसलिए मध्य प्रदेश के लिए हमने एक अलग से ये मैस्कॉट भी बना के रखा है। इसके अलावा सर हम एक और चीज़ को प्रमोट कर रहे हैं कि पूरी की पूरी ग्राम पंचायत जो है वो नशा मुक्त हो, जिसके कि कुछ क्राइटेरिया हैं सर कि इतने समय तक किसी व्यक्ति ने वहाँ पे नशा नहीं किया। तो जो पिछली 26 जनवरी गई सर 2022 को, उसके अंदर हमने बस्तूरी ग्राम पंचायत है जिला दतिया में, उसको हमने सम्मानित किया नशा मुक्ति अवार्ड देके कि नशा मुक्त ग्राम पंचायत रहा वो रही वो। इसके अलावा अब हमने 10 और नशा मुक्त ग्राम पंचायतों को डेवलप कर लिया है सर। ये सर कुछ सीन्स हैं, फोटोग्राफ्स हैं जो स्कूल्स में हमने एंगेजमेंट करा। इस तरीके की रैली सर हमने निकाली। लेफ्ट में सर मपेट का एक रूप आपको दिखाई दे रहा है। इस तरीके से सर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज हमने करवाई, जैसे कि युवाओं का ध्यान नशे की तरफ ना जाकर फिटनेस और हेल्थ बेस्ड एक्टिविटीज पे रहा। पेंटिंग एंड ड्राइंग कंपटीशन सर बहुत व्यापक स्तर पे कराए गए और प्लेज जो है हमने तरह अलग अलग स्तरों पे करवाई। इस तरीके की सर रैली भी निकाली और रैली में जैसे कि ये ट्रक लेफ्ट में आपको दिख रहा है तो इसके अंदर नाटक भी हो रहा है, तो वो नाटक जो नुक्कड़ नाटक एक नुक्कड़ तक ही सीमित नहीं रहता है इस तरीके से सर, वो पूरे शहर के थ्रू जाता है और उस नुक्कड़ नाटक की मैसेज सर हम दे पाते हैं। एक चीज़ जो आपने माननीय मंत्री जी ने और माननीय गृह मंत्री जी ने भी चंडीगढ़ में कहा था कि यह तभी पॉसिबल है नशा मुक्ति का सक्सेस होना जब हम सभी स्तरों पे काम करें या तीनों दिशाओं में काम करें। एक तो जो ग्रसित है नशे से उसको हम पेशेंट की तरह ट्रीट करें, इसके अलावा सप्लाई को भी कम करें जो कि पुलिस और अन्य विभागों का काम है, लेकिन साथ में ये बहुत ज़रूरी है कि मांग को कम किया जाए। तो यह सर हम कोऑर्डिनेशन बना के अन्य विभागों के साथ में कर रहे हैं, इसलिए सर ये मैंने स्लाइड दिखानी चाहिए। सर जो नशा मुक्त ऐप है, नशा मुक्त भारत अभियान का जो ऐप है, उसके अंदर जो 14 और 10 अलग अलग लॉगिन्स पे गतिविधियां, वो भी मैंने सर यहाँ पे दिखाना उचित समझा। तो सर कुछ हमारे नवाचार जो दतिया डिस्ट्रिक्ट में हुए और यह नवाचार सर हमको रिजल्ट हमको दिखाया है इन नवाचारों ने या हमारी इन गतिविधियों ने, क्योंकि लोग सर सामने आए, उन्होंने बोला कि हमने आपकी बात को सुना, हम इसको ग्रहण भी करते हैं। और बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल्स हैं सर अभी समय नहीं है जिनमें कि हम उस नशे से उनको मुक्त करा पाए, और ऐसे कई वर्ग, ऐसे कई व्यक्ति युवा के पर्टिकुलरली जो उसकी तरफ आकर्षित होने वाले थे, हम उनको रोक पाए सर। तो ये मेरी तरफ से सर आज के लिए प्रस्तुतिकरण था सर, धन्यवाद। So thank you, Pratik. Wonderful job done by Madhya Pradesh and your Zila Datia. Now I would request our Honorable Minister, Dr. Virendra Kumar, to deliver his keynote address. Azadi ke Amrit Mahotsav ke avsar par desh bhar mein vibhinn gatividhiyon ke madhyam se hame ko jahan desh ko swatantra karane mein हमारे स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों ने अपना बलिदान दिया और हमारे देश को परतंत्रता से हमको आजादी मिली। आज हम इस कार्यक्रम के माध्यम से नशे से आजादी सामाजिक न्याय अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा नशा मुक्त भारत अभियान देश के प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के आह्वान पर इस कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। आज के कार्यक्रम में हमारे साथ में सामाजिक न्याय अधिकारिता मंत्रालय के हमारे साथी राज्य मंत्रीगण श्री रामदास अठावले जी, सुश्री प्रतिमा भौमिक जी,
श्री ए नारायण स्वामी जी, विभाग के हमारे सचिव सुब्रमण्यम जी, संयुक्त सचिव राधिका चक्रवर्ती जी और देश भर के विभिन्न हमारे सेंट्रल यूनिवर्सिटी, अन्य यूनिवर्सिटी और शैक्षणिक संस्थान से जुड़े हुए हमारे सभी युवा साथीगण, हमारे प्रोफेसर्स, वाइस चांसलर और इस कार्यक्रम से जुड़े हुए हमारे अन्य सभी हमारे गणमान्य नागरिक बंधुओं, बहनों, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और इसमें सभी का सामूहिक प्रयास। वर्तमान में ऐसे नए प्रतिमानों को स्थापित करते हुए देश के प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के द्वारा, उनके नेतृत्व में भारत सरकार के द्वारा सामाजिक बुराइयों का समूल नाश करने के लिए हमारी सरकार पूरी तरह से कटिबद्ध है और इसी क्रम में आज के इस नशे से आजादी के इस कार्यक्रम में मुझे देश के सम्मानित शैक्षणिक संस्थानों के माध्यम से देश के युवाओं को और आप सभी को संबोधित करते हुए बहुत खुशी हो रही है। आज हम इस मंच के माध्यम से हम सभी नशा मुक्त भारत अभियान के बारे में बात करने के लिए जुड़े हैं। हमें इस राष्ट्रीय स्तर के अभियान के द्वारा किए गए कार्य के एक और जहां महत्व को समझने की आवश्यकता है। हमें नशीले पदार्थों की मांग में कमी के बारे में देश भर में जहां एक जागरूकता पैदा करने की आवश्यकता है और यह जो नशा मुक्त भारत अभियान है इसके संदेश को जन जन तक व्यापकता के साथ में पहुंचाने पर और जोर देने की भी आवश्यकता है। मादक द्रव्यों के सेवन के विकारों से हमारे देश का जो सामाजिक ताना बाना है उस पर प्रतिकूल प्रभाव डालने वाली ये बहुत बड़ी गंभीर समस्या है। किसी भी मादक पदार्थ के ऊपर निर्भरता केवल व्यक्ति के स्वास्थ्य को ही प्रभावित नहीं करती है बल्कि उस व्यक्ति के साथ ही साथ उसके परिवार, समाज और देश को भी प्रभावित करती है। विभिन्न मानव सक्रिय पदार्थों के नियमित सेवन से व्यक्ति के इन पदार्थों पर निर्भरता बढ़ती जाती है। पहले वो थोड़ी मात्रा में लेना प्रारंभ करता है और उसके बाद उसकी मात्रा बढ़ती जाती है। कुछ पदार्थों से न्यूरो मनोरोग से संबंधित विकार भी हो सकते हैं जो कि कार्डियोवैस्कुलर बीमारियों, दुर्घटनाओं, आत्महत्याओं, हिंसा और अपराध की प्रवृत्तियों को समाज में बढ़ाते हैं। इसलिए मादक द्रव्यों के सेवन और निर्भरता को एक मनोवैज्ञानिक चिकित्सा समस्या के रूप में देखा जाना चाहिए और इसके लिए अभी जब हमारे मध्य प्रदेश के सामाजिक न्याय अधिकारिता विभाग के हमारे प्रमुख सचिव प्रतीक हजेला जी जो बोल रहे थे, चंडीगढ़ में जो हमारा कार्यक्रम हुआ था जिसमें हमारे आदरणीय गृहमंत्री श्रीमती अमित शाह जी आए थे और उन्होंने एक बार कहा था, इस बात पर जोर देते हुए कहा था कि एक और जहां गृह मंत्रालय सीमा पार से और बड़ी मात्रा में जो मादक द्रव्य आ रहे हैं इनको रोकने के लिए गृह मंत्रालय पूरी तरह से और बस सख्त कार्रवाई करने में लगा हुआ है। लेकिन अकेले गृह मंत्रालय या सामाजिक न्याय अधिकारिता मंत्रालय नहीं बल्कि भारत सरकार के प्रयासों के साथ ही साथ भारत सरकार के विभिन्न मंत्रालयों के साथ ही साथ सभी राज्य सरकारों, सभी सामाजिक संस्थाओं, शैक्षणिक संस्थाओं, शैक्षिक संगठनों, युवा मंडलों, इन सभी को इसमें आगे आना पड़ेगा। हम सभी मिलकर जब इस अभियान के साथ में जुड़ेंगे और सभी अधिकारियों से लेकर आम समुदाय तक लोगों की हम सबकी ये सामूहिक जिम्मेवारी है कि हम संपूर्ण भारत देश को नशीले दवाओं के प्रति संवेदनशील बनाएं और नशा मुक्त भारत अभियान के अग्रदूत के रूप में बढ़ चढ़कर हिस्सा लें। वर्तमान में आज इस वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से देश के युवाओं को संबोधित करते हुए एवं इस वीडियो कॉन्फ्रेंस के अंतर्गत अभियान के महत्व के बारे में चर्चा करते हुए मुझे अपार प्रसन्नता हो रही है कि नशा मुक्त भारत अभियान का आज से 2 वर्ष पूर्व 15 अगस्त 2020 से जो संचालन शुरू किया गया था जिसका उद्देश्य युवाओं, महिलाओं और समुदाय की एक ऐसी सेना बनाना जो सेना पूरी तरह से आत्मनिर्भर हो और मादक द्रव्यों के सेवन के दुष्प्रभाव के बारे में अच्छी तरह से जानकारी रखती हो। अभी जब सामाजिक न्याय अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा जो एक वीडियो प्रेजेंटेशन किया गया जिसमें मंत्रालय के द्वारा देश भर में विभिन्न युवा मंडलों के माध्यम से
एनसीसी कैडेट्स के माध्यम से, हमारे स्व सहायता समूह के माध्यम से, शैक्षणिक संस्थाओं के द्वारा और हमारे आशा कार्यकर्ता, आंगनवाड़ी कार्यकर्ता, एनएसएस, इन सभी के द्वारा जो गतिविधियों का संचालन पूरे देश में किया जा रहा है। हमने देखा कि उत्तर से लेकर दक्षिण तक, पूर्व से लेकर पश्चिम तक, पूरा देश एक अभियान के साथ में जुड़ चला है, आगे बढ़ चला है। उन हमने बहुत सारी गतिविधियों को वहां पर देखा, कहीं पर साइकिल रैलियों के माध्यम से, कहीं पर नुक्कड़ नाटक के माध्यम से, कहीं पर स्लोगन के माध्यम से, कहीं पर बाल पेंटिंग के माध्यम से, कहीं पेंटिंग प्रतियोगिता के माध्यम से और तरह तरह की गतिविधियों के माध्यम से मध्य प्रदेश में इस क्षेत्र में काफी गतिविधियों का संचालन किया है। आज सागर यूनिवर्सिटी के हमारे वहां के अधिकारियों से मेरी बात हुई थी और उन्होंने बताया कि आज प्रातःकाल से ही वहां पर कार्यक्रम प्रारंभ करके देर रात्रि तक और बहुत सारे कार्यक्रमों का संचालन किया जा रहा है। मुझे जो जानकारी मिली कि देश भर में 600 से ज्यादा शैक्षणिक संस्थाएं आज के इस कार्यक्रम में जुड़ी हुई हैं, आज के इस कार्यक्रम से जुड़ी हुई हैं और इसके हमारे हम सभी के साथ में इस नशा मुक्त भारत अभियान के साथ में वहां के शैक्षणिक संस्थाओं के हमारे प्रोफेसर, हमारे लेक्चरर्स के साथ ही साथ हमारे उन शैक्षणिक संस्थाओं के स्टूडेंट्स भी बहुत बड़ी मात्रा में वहां पर जुड़े हैं। हम सबकी यह सामूहिक जिम्मेवारी है कि हम सब मिलकर ये जो क्रांति प्रारंभ हुई है, ये क्रांति समाप्त नहीं होना चाहिए बल्कि इसे और अधिक ऊर्जा मिलनी चाहिए। एक ऐसी उमंग पैदा होना चाहिए जो उन लोगों के लिए मार्ग प्रशस्त करे जो मादक द्रव्यों के सेवन के विचारों से और उनके द्वारा जो विकार पैदा हो रहे हैं, उन विकारों से प्रभावित हो रहे हैं। इस अभियान के पथ प्रदर्शक के रूप में हमें एक जागरूक नागरिक बनना चाहिए और अपने अंदर सहानुभूति, साहस और सभी को साथ देकर चलने के व्यवहार को विकसित करना चाहिए। नशा मुक्त भारत अभियान के अंतर्गत हम एक ऐसे देश की कल्पना करते हैं जहां सुख शांति और पूर्ण देश के सामूहिक एकता की हम कल्पना करते हैं, जहां पर सभी को इलाज की सुविधा हो, उनके नशे से पीड़ित ऐसे लोगों की पुनर्वास की सुविधा हो, जहां पर बिना किसी भेदभाव के सभी की बेहतरी के लिए एक समावेशी वातावरण मिले। मादक द्रव्यों के सेवन की इस सामाजिक समस्या को तमाम पारिवारिक प्रथाओं के माध्यम से, इस सामाजिक समस्या के लिए हमारे देश के ताने वाने को बुना गया है और इसे विभिन्न माध्यमों से लोकप्रिय बनाया गया है, जिसने इसे प्रभावित आबादी की समस्या को बढ़ा दिया है। मेरा मानना है कि अक्सर यह कहा जाता है कि लोग बाग कहते हैं कि सामाजिक समस्या का समाधान नहीं हो सकता, लेकिन हम सभी का ये मानना है ऐसी कोई भी समस्या नहीं है जिसका समाधान नहीं हो सकता है। हम अगर दृढ़ इच्छा शक्ति के साथ में, विल पावर के साथ में, एकजुटता के साथ में अगर हम इस दिशा में चल पड़ेंगे, कदम बढ़ा देंगे और हम देख रहे हैं जिस तरह से पूरा देश आज नशा मुक्त भारत अभियान, नशे से आजादी के लिए हमारे देश का युवा चल पड़ा है। मुझे पूरा विश्वास है कि हम सभी जिस गतिशीलता के साथ में आगे बढ़ रहे हैं, हम आगे चलकर एक दिन निश्चित रूप से हम जो नशा मुक्त भारत अभियान, आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का जो सपना है, इस स्वप्न को साकार करने के लिए इस देश के सभी छात्र, युवा वर्ग के सभी लोग एक नशा मुक्त भारत बनाने के लिए, समाज बनाने के लिए आगे बढ़े एवं आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के नशा मुक्त के भारत लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए कदम से कदम मिलाते हुए एक स्वस्थ भारत, एक नया भारत, नशा मुक्त भारत बनाने के लिए कंधे से कंधा मिलाकर हम सब आगे बढ़े। मैं आप सभी से आह्वान करना चाहता हूं कि भारत सरकार के सभी मंत्रालय, विशेष रूप से सामाजिक न्याय अधिकारिता मंत्रालय, गृह मंत्रालय, शिक्षा मंत्रालय, स्वास्थ्य मंत्रालय, इस दिशा में काफी दृढ़ इच्छा शक्ति के साथ में हम इस सारे काम को करने के लिए आगे चल पड़े हैं। मैं आप सभी से भी आह्वान करना चाहता हूं, आइए समाज से इस नशे रूपी बुराई को पूरी तरह से, जड़ से इसको समाप्त करने के लिए कंधे से कंधा मिलाकर, कदम से कदम मिलाकर और आगे बढ़ने के लिए हम जिस गतिशीलता के साथ में आगे बढ़ रहे हैं, क्या आप हमारा साथ देने के लिए आएंगे? मैं देश के सभी युवाओं से आह्वान करना चाहता हूं, मैं देश के सभी नगरी, हमारी जो नगर निकाय की इकाइयां हैं, चाहे वो नगर निगम हो, चाहे वो नगर पालिका हो, चाहे नगर पंचायत हो, हमारी ग्राम पंचायतें हैं, शैक्षणिक संस्थाओं के साथ साथ इन संस्थाओं से भी, हम सभी समाज से भी, संस्थाओं से भी, युवा मंडलों से, मैं सभी से आह्वान करना चाहता हूं कि आइए हम इस नशा मुक्त भारत अभियान में हम अपने क्षेत्र के जो हमारे धर्मगुरु हैं, उन धर्मगुरुओं को भी हम इस अभियान के साथ में जोड़ें, क्योंकि धर्मगुरुओं का भी, उनके द्वारा जब कोई समाज से आह्वान किया जाता है तो धर्मगुरुओं के मुख से निकली हुई वाणी समाज में दूर तक बड़ा संदेश लेकर जाती है। किसी भी देश के विकास में, किसी भी देश के सामाजिक विकास में,
वहां के आर्थिक विकास में, वहां के सांस्कृतिक विकास में युवाओं की सर्वाधिक सशक्त महत्वपूर्ण भूमिका होती है। और इसलिए आज के इस कार्यक्रम के माध्यम से मैं देश के सभी युवाओं को आह्वान करना चाहता हूं कि हमारा भारत सामाजिक न्याय अधिकारिता मंत्रालय इसके लिए पूरी तरह से प्रतिबद्ध है। हमने इसके लिए एक हेल्पलाइन भी जारी की है 1-444-6, जिसमें 18 लोग काम करते हैं और 6-6 घंटे की 6-6 लोग 3 शिफ्टों के साथ में 24/7 आवर्स, मतलब जो नशे से पीड़ित लोग हैं ऐसे लोगों को मदद पहुंचाने के लिए, उनको उस क्षेत्र से बाहर निकालने के लिए, ताकि उनको भी एक स्वस्थ नागरिक के रूप में देश के विकास में वो अपना योगदान दे सकें। मैं एक दो दृष्टांतों का आपके सामने आज के इस अवसर पर मैं उल्लेख करना चाहता हूं। सामाजिक न्याय अधिकारिता मंत्रालय के कामों के माध्यम से मैं लगातार देश के विभिन्न हिस्सों में मैं जाता रहता हूं। हमारे साथी मंत्री राज्य मंत्रीगण भी देश के विभिन्न राज्यों में जाते रहते हैं। मैं हरिद्वार गया था, हरिद्वार में मैंने एक नशा मुक्ति केंद्र में गया जहां पर केंद्र सरकार के मंत्रालय सामाजिक न्याय अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा ग्रांट दी जाती है। उस नशा मुक्ति केंद्र में जाकर वहां पर नशे से जो शिकार जो युवक लोग थे जो वहां पर इलाज करने लेने के लिए वहां पर आए थे, एक युवा वहां पर मिला जो युवा दिल्ली का रहने वाला था और बहुत बड़ी मात्रा में वो नशे का उपयोग करने लगा था। लेकिन वहां पर जब उस नशा मुक्ति केंद्र में आया, उस नशा मुक्ति केंद्र में रहने के बाद जब वो पूरी तरह से ठीक हो गया, मैं उस युवक से मिलकर मुझे बहुत अच्छा लगा कि वो ठीक होने के बाद वापस अपने घर नहीं गया, बल्कि उसने अपने जीवन का लक्ष्य बना लिया कि मैं इस नशा मुक्ति केंद्र के माध्यम से यहाँ आने वाले जो हमारे युवा हैं, जो युवतियां हैं, उनके लिए हम पूरी तरह से नशे की गिरफ्त से बाहर निकालकर उनको एक स्वस्थ नागरिक के रूप में वो देश के लिए अपनी सेवाएं दे सकें। और वो युवा न केवल वहां पर लोगों के लिए प्रेरित करने का काम करता है, बल्कि वहां पर लिखा पढ़ी का काम भी करता है, आवश्यकता पड़ती है तो वो ड्राइवर भी बन जाता है, उस संस्था में एक बहुत बड़े दूत के रूप में एक तरह से वो अपनी सेवाएं वहां पर दे रहा है। एक और नशा मुक्ति केंद्र में हम लोग गए, वहां पर हमने देखा कि एक बेटी वहां पर नशा मुक्ति केंद्र में ऐसी थी जो बेटियों को इस दिशा में जागरूक करने का काम कर रही थी, प्रेरित करने का काम कर रही थी, उसके माँ बाप नहीं थे, वो इस तरह के लोगों की संगत में आ गई कि नशे की शिकार, नशे की आदत का शिकार हो गई और बड़ी मात्रा में नशा लेने लगी। एक एनजीओ के संपर्क में जब वो आई तो वहां पर एनजीओ में जाने के बाद फिर जब उसका उपचार किया गया वो नशे की गिरफ्त से बाहर आई, उसकी शादी भी हो गई, एक अच्छा उसका पारिवारिक जीवन चलने लगा। लेकिन कुछ जीवन में फिर उसके विसंगतियां आई और वो पुनः नशे की आदतों का शिकार हो गई, जिससे उसका पारिवारिक जीवन बिखर गया और इससे उसको काफी पश्चाताप का अनुभव हुआ और उसने फिर पूरी तरह से ये तय कर लिया कि जीवन पर्यंत मैं अब नशा नहीं लूंगी। और उसके बाद आज वो युवती नशा मुक्ति केंद्र में जुड़कर बेटियों को जागरूक करने का काम कर रही है। और जब जीवन में इस तरह से युवा जो एक बार नशे की आदत का शिकार हो गए और उन्होंने उसकी बुराई को जब जान लिया, बुराइयों को जानने के बाद उस गिरफ्त से बाहर निकलने के बाद आज समाज में जागरूकता पैदा करने का काम, कैसे नशे की गिरफ्त से युवाओं को निकाला जाए, कैसे उसको इसको बाहर करने का काम किया जाए, सामाजिक न्याय अधिकारिता मंत्रालय नव चेतना मॉड्यूल के माध्यम से भी 6-8 क्लास तक, 9-11 क्लास तक, 6-8 तक 3 गतिविधियों के माध्यम से और 9-12 क्लास तक के बच्चों के लिए और 6-6 तरह की गतिविधियों के माध्यम से उसमें छात्रों के ग्रुप बनाकर उसमें टीचर्स को उसमें प्रशिक्षण देकर वो उन बच्चों को उनके अंदर आने वाली छोटी छोटी परिवर्तनों को जान करके ये बच्चे में इस तरह का परिवर्तन क्यों आ रहा है और प्रारंभ में ही लक्षणों को जानकर उन बच्चों को नशे की तरफ जाने से कैसे रोका जाए या बच्चा उसमें चला गया है उसको बाहर कैसे लाया जाए, इस तरह की विभिन्न गतिविधियों के माध्यम से सामाजिक न्याय अधिकारिता मंत्रालय, गृह मंत्रालय, HRD मिनिस्ट्री और स्वास्थ्य मंत्रालय लगातार नशा मुक्त भारत अभियान, नशे से आजादी, देश के प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के इस सपने को साकार करने के लिए निरंतरता के साथ में आगे बढ़ रही है। मैं आज के इस कार्यक्रम के माध्यम से एक बार पुनः मैं आप सभी से अनुरोध करना चाहता हूँ, इस कार्यक्रम से जुड़ोगे सभी शैक्षणिक संस्थाओं से, सभी छात्रों से, सभी युवाओं से, सभी प्रोफेसर से, लेक्चरर से, वाइस चांसलर से और जितने भी हमारे बंधु इस कार्यक्रम को देख रहे हैं, बहनें इस कार्यक्रम को देख रहे हैं, उन सभी से मैं अनुरोध करना चाहता हूं, आइए हम सब एक नशा मुक्त भारत बनाने के लिए जिस तरह से हमारे स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों ने हमें गुलामी से आजादी दिलाकर एक स्वतंत्र राष्ट्र हमको दिलाया, हम नशे से आजादी दिलाकर अपने युवाओं को, हमारे युवा
देश के सांस्कृतिक, आर्थिक, सामाजिक विकास में अपना योगदान देने के लिए सक्षमता के साथ में आगे आएंगे। बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद सर, यू हैव ऑलवेज बीन अ कांस्टेंट सोर्स ऑफ सपोर्ट फॉर नशा भारत अभियान। वी हैव सम एमिनेंट वाइस चांसलर्स फ्रॉम वेरियस यूनिवर्सिटीज अक्रॉस द कंट्री प्रेजेंट हियर विद अस, सो आई वुड कॉल अपॉन ईच ऑफ देम टू स्पीक फॉर 2 मिनट्स। फर्स्ट आई वुड लाइक टू कॉल प्रोफेसर सुधीर जैन जी, वाइस चांसलर, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, उत्तर प्रदेश। प्रोफेसर सुधीर जैन प्लीज। माननीय मंत्रीगण, मिनिस्ट्री के साथी, यूनिवर्सिटीज के साथी और सभी छात्र छात्राओं को मेरा नमस्कार। जैसा कि सेक्रेटरी साहब ने कहा, हमारे देश में काफी यूथ की संख्या है, डेमोग्राफिक डिविडेंड की बात की उन्होंने। हम यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी है कि इस यूथ को हम किस तरह से गाइड करें, किस तरह से उनको फ्यूचर के लिए, देश के लिए बनाएं। प्रतीक हजेला जी ने और मंत्री जी ने काफी गहराई में जाके बताया किस तरह से कार्यवाही हो रही है, कोशिश हो रही है देश में नशे से छुड़वाने की। नशा छुड़वाना काफी मुश्किल काम है और काफी डिटेल में बात हुई। मैं चूंकि समय कम है, प्रिवेंशन के लिए बात करना चाहूंगा कि हमारे कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज में हमारे जो छात्र छात्राएं हैं उनको कैसे हम इस तरह का वातावरण दें कि उनमें लोनलीनेस की भावना नहीं आए, उनमें बोर्डम ना हो, उनमें इनसिक्योरिटीज ना हो। क्योंकि जब कोई भी व्यक्ति नशा करता है, चाहे वो सिगरेट हो या अल्कोहल हो या ड्रग्स हो, टबैको, सिगरेट वगैरह सभी, इसके पीछे एक तरह की इनसिक्योरिटी, एक तरह की बोर्डम है, एक तरह का किक, एक तरह का एक्साइटमेंट उस व्यक्ति को मिलता है। और हम कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज का शायद एक इम्पॉर्टेंट दायित्व है कि क्या हम ऐसा माहौल बनाएं कि हमारे जवान लोग को कोई और किक मिले अच्छे काम की, चाहे वो स्पोर्ट्स हो, चाहे वो कल्चर हो, चाहे वो पढ़ाई हो, चाहे वो कैरियर बनाने की स्थिति हो। तो मुझे लगता है कि अगर हम विश्वविद्यालय इस पर ध्यान दें तो काफी हद तक प्रॉब्लम कम की जा सकती है, ताकि बाद में फिर नशा छुड़ाने का काम उतना बड़ा न रह जाएगा। इसके लिए स्टूडेंट्स को क्लासरूम में जो हम विषय पढ़ाते हैं, चाहे वो इंग्लिश पढ़ा रहे हैं, सामाजिक विज्ञान पढ़ा रहे हैं, फिजिक्स पढ़ा रहे हैं, जो भी विषय पढ़ा रहे हैं, वो तो पढ़ाना ही है, लेकिन उसके अलावा हमको एक बहुत ही स्ट्रांग एजेंडा स्टूडेंट्स को एंगेज करने का, उनको को करिकुलर एक्टिविटीज में, उनको जनरली हमारे टीचर्स का और स्टूडेंट्स का एक संबंध बनाना होगा। इसके लिए बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में दो चैनल हमने शुरू किए हैं, 2-pronged अप्रोच इसको हम कहेंगे। पहला है लीडरशिप एंड लाइफ स्किल्स। इसमें हम छात्र छात्राओं को स्पोर्ट्स में, कल्चर में, पर्सनालिटी डेवलपमेंट में, लाइफ स्किल्स में कैसे एंगेज करें, कैसे प्रोएक्टिवली एंगेज करें, और थोड़े बहुत नंबर में नहीं, बहुत ज्यादा नंबर में, बहुत ज्यादा स्टूडेंट्स। और दूसरा इनिशिएटिव हमने शुरू किया है, उसको हम बोलते हैं वेलनेस इनिशिएटिव, जिसमें जो हमारे छात्र मानसिक रूप से, शारीरिक रूप से, आर्थिक रूप से, शैक्षणिक रूप से अपने आप को थोड़ा कमजोर पा रहे हैं, उनको हम कैसे सपोर्ट कर सकें। तो इस तरह की हमने कोशिश शुरू की है। इसके लिए हमने बहुत बड़ा विश्वविद्यालय है, इसके लिए हमने सबसे पहले महिला महाविद्यालय, हमारे यहाँ एक बहुत बढ़िया मालवीय जी के टाइम का यूनिवर्सिटी कॉलेज है जिसमें लड़कियां पढ़ती हैं, उसमें हमने दो अलग अलग ग्रुप बनाए, दो अलग अलग टीम बनाए, एक लीडरशिप एंड लाइफ स्किल्स इनिशिएटिव के लिए और एक वेलनेस इनिशिएटिव के लिए। उस टीम को बहुत केयरफुली सेलेक्ट किया, उनको ऑटोनॉमी दी एक्टिविटीज करने के लिए, उनके लिए एक एडवाइजरी काउंसिल बनाई जिसमें उनको गाइडेंस और एडवाइस मिलती रहे, और उनको एक बजट दिया ताकि उनको थोड़ा बहुत खर्चा करना पड़े तो छोटे छोटे खर्चे के लिए वो भाग दौड़ नहीं करें। इसी तरह की कोशिश हमारी सोशल साइंस और आर्ट्स के फैकल्टी, दो अलग अलग फैकल्टी सोशल साइंस और आर्ट्स इसमें चल रही है। धीरे धीरे जैसे जैसे हमारा अनुभव होगा इसको पूरे विश्वविद्यालय में लेकर के आगे जाएंगे, और मुझको लगता है कि इस तरह की एक्टिविटीज से जो हमारे छात्र छात्राएं हैं उनको एक और नशा खेलने का, एक और नशा होगा कल्चरल एक्टिविटीज का, एक और नशा होगा अपने कैरियर को बिल्ड करने का, और जो गलत तरीके के नशे हैं उनसे वो उनको दूर रखने में हमें मदद मिलेगी, ऐसा हम लोगों का विचार है।
बहुत बहुत धन्यवाद ये आज मौका देने का अपने विचार व्यक्त जी, धन्यवाद। A long way, I'm sure. Thank you so much. We have the next Vice Chancellor from the Central University of Punjab, Sri R.P. Tiwari ji. I would request Sri R.P. Tiwari ji to give his message. Okay. While Professor R.P. Tiwari is joining us, I would next invite Professor Neelima Gupta, Vice Chancellor, Dr. Har Singh Gaur Vishwavidyalay, Sagar, Madhya Pradesh. Hello, hello madam, I'm already speaking, I don't know whether I'm audible or not. Haan ji, R.P. Tiwari sahab, please speak. Ji, param sammaniya mantri mahoday, Dr. Vinod Kumar ji, matralay ke sachiv Dr. Subramanian ji, vishwavidyalay ke sabhi sammaniya kulpati gan, एवं इस बहुत ही महत्वपूर्ण कार्यक्रम में जुड़े हुए सभी सहभागीगण, आप सबको पंजाब की पावन भूमि से नमस्कार, सत श्री अकाल। सर्वप्रथम मैं मंत्रालय को बहुत बहुत साधुवाद देता हूँ कि इस बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दे पर, जो कि हमारे प्रांत पंजाब के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसकी समस्या से हमारे पंजाब प्रांत के युवक बहुत ज्यादा ग्रसित है, ऐसे कार्यक्रम में ऐसा कार्यक्रम शुरू करने के लिए जिससे कि हमारे देश के युवा, खासकर विश्वविद्यालयों में जो युवा वर्ग है जो शिक्षा ग्रहण कर रहा है और इस बुरी आदत से की लत जिसको पड़ गई है, उनको इससे बहुत ही ज्यादा लाभ मिलेगा और इससे प्रेरणा मिलेगी इस तरह के कार्यक्रम से। मैं सुधीर जैन की बातों से पूर्ण रूप से सहमत हूँ। ज्यादा अक्सर यह देखा गया है कि नशे की लत तब पड़ती है जब वो किसी तरह के, हमारे युवा किसी भी तरह के सोशल एंजाइटी, स्ट्रेस, पारिवारिक कोई स्ट्रेस या कि उनके कैरियर से संबंधित किसी भी तरह की स्ट्रेस से जब वो गुजरते हैं तो वो इस तरह की लत वो उनको पड़ती है और इससे वो अपना भविष्य खराब करने के साथ साथ देश का भी भविष्य खराब कर। तो इसमें जो सबसे पहली इंटरवेंशन स्ट्रेटजी जो होनी चाहिए वो ये कि हम अपने युवाओं को किसी न किसी सार्थक कार्य में उनको हम एंगेज करें जिससे कि उनके पास समय न हो और किसी भी तरह की फालतू बातों को सोचने का, कोई निगेटिव माइंड से डेवलप करने का और अपने स्ट्रेस को रिलीज करने के लिए किसी अन्य बुरी आदत का सहारा लेने के लिए उनके पास बिल्कुल समय ना हो, ये और इसमें विश्वविद्यालयों का कार्य बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। और इसके लिए हम ये अभी हम एक दो क्रेडिट का कोर्स करने जा रहे हैं जिस पर कि विद्यार्थियों को नशे के साथ साथ अन्य उनमें जो विकृतियां पैदा हो रही हैं हमारे युवाओं में जिनमें उनका भविष्य तो खराब भी हो रहा है, उनका पोटेंशियल, उनमें जो निहित क्षमताएं हैं वो उनका भी हनन हो रहा है, तो उनमें निहित क्षमताओं को हम उनको सार्थक रूप से कैसे उनकी उत्पादकता बढ़ाने के लिए और इसके साथ साथ उनको समाज सेवा में लगाने की कैसे हम क्या करें, इसमें हम दो क्रेडिट कोर्स इसमें हम शुरू करेंगे अगले सत्र से, इसलिए इसकी हम योजना बना रहे हैं और इसमें हम सब उन्हीं कारणों को इसमें इसके टीचिंग मॉडल के रूप में लाएंगे जिनकी वजह से नशे की लत पड़ती है और उनको हम कैसे सार्थक उसका कैसे उपाय सुझा पाए और जैसे हम अपने युवाओं को कैसे इससे संबंधित जानकारी दे पाए और इससे इस नशे की लत से उनको उभारने के लिए किस तरह का हम और दूसरे प्रोग्राम कर सकते हैं, इस पर भी हम विचार करेंगे। ये बहुत ही पुनीत कार्य है और इस कार्य को करने के लिए हमें सभी विश्वविद्यालयों को एक साथ जुड़ना पड़ेगा और ये कार्यक्रम मैं तो आगे ये कहूँगा कि दो क्रेडिट का जो मॉड्यूल होगा ये समर्थ पोर्टल में भी जो हम स्वयं कोर्सेज चला रहे हैं उसमें भी उपलब्ध हो जिससे कि अन्य विश्वविद्यालयों के विद्यार्थी भी इस कोर्स को अपना सके और इससे उनको लाभ मिल सके। और इसके साथ साथ मैं ये भी सोच रहा हूँ कि हम अपने विश्वविद्यालय में भी शुरू करेंगे और यदि मंत्रालय भी
एक कोई इस तरीके का कोई एक नेटवर्क किया कि बड़ा एक व्हाट्सएप ग्रुप क्रिएट करें जिसमें कि नशे से संबंधित जो समस्याएं हैं वो हाईलाइट हों और उनके निष्पादन के लिए निवारण के लिए हम क्या कर सकते हैं, इस तरह से विचार विमर्श एक डायलॉग शुरू, क्योंकि ये इसकी जो घनता है, इसकी जो इंटेंसिटी है नशे की बहुत ज़्यादा बढ़ गई, तो इसको हम इसमें कैसे हम डिसरप्शन ला सकते हैं, ये इसके लिए हमें सभी तरह के उपाय करने पड़ेंगे और इसमें एक यदि इसके लिए एक साइट ही शुरू हो जाए जिसमें कि हम विचारों का आदान प्रदान हो, युवाओं को हम जोड़ें और युवा इसमें अपने मत व्यक्त करें और उनकी क्या समस्याएं हैं, किसकी वजह से वो इस लत को पकड़ते हैं और फिर उनको इसको कैसे छोड़ा जाए, इस देश में एक नेशनल लेवल का डिबेट विचार विमर्श के लिए कोई प्लेटफॉर्म होना चाहिए और मुझे लगता है कि ये मंत्रालय एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म इसमें प्रोवाइड कर सकता है। मैं पुनः मंत्री महोदय का बहुत बहुत आभारी हूँ और सचिव महोदय का आभारी जिन्होंने मुझे अपना कुछ विचार व्यक्त करने के लिए। थैंक यू प्रोफेसर आर पी तिवारी जी, थैंक यू सो मच। We would request now Professor Neelima Gupta, Vice Chancellor, Sri Har Singh Gaur Vishwavidyalaya, Sagar, Madhya Pradesh, to give her message in 2 minutes, please. I would also request the speakers to slightly increase their volume, the speaker's volume. Thank you. Professor Neelima Gupta, please. Professor Neelima Gupta, can we have you online, please? Okay, while Professor Neelima Gupta is joining us, I would request Professor Sanjay Roy from University of Delhi to speak for 2 minutes. Professor Sanjay Roy. Am I audible? Am I audible? Your volume is a little less, Professor. Can you please increase the volume? Yeah, I've already increased. Is it audible now? Yeah, it's better. It's better, Professor. Can you increase it a bit more? It's already increased. Right, please go ahead, Professor. Yeah, thank you so much. For 2 minutes, please. Well, yeah, Honorable Minister Dr. Virendra Kumar Ji, Social Ministry of Social Justice and Empowerment, and all other dignitaries today are presenting here. And I'm thankful to my own Vice Chancellor, Professor Jogi Singh, who has given me this opportunity to interact with you all. We know that nearly 18 lakh adults, around 4.6 lakh children, fall in the badly this addiction category now. It's report from AIIMS. Mujhe lagta hai ki this epidemic of substance abuse day by day increase ho raha hai. And it's very alarming and like a social disease. Bahut sare karan hai already sabne bataya. Burden of economic burden. Mujhe lagta hai ki jo main karan hai वो है कहीं ना कहीं वैल्यू कल्चर वी हैव लॉस्ट दैट वेस्टर्न कल्चर हैज एंटर्ड भारत कल्चर बट रिसेंट डेवलपमेंट ऑफ फार्मास्यूटिकल यू नो साइंस मेडिकल साइंस डेवलपमेंट दैट आल्सो कॉज अनदर प्रॉब्लम फॉर दिस इश्यूज एंड बिकॉज ऑफ दैट यू नो फाइंड लॉट ऑफ इश्यूज वी कैन फाइंड दैट यूथ को एकेडमिक डिफिकल्टीज होता है मेंटल इशू एक बहुत बड़ा बीमारी हो चुका है एंड पुअर रिलेशन दैट एग्जिस्ट विद द फैमिली दैट आल्सो वी हैव टू थिंक एंड द डिसऑर्गेनाइजेशन ऑफ द फैमिली यू नो व्हाट द प्रॉब्लम इज वी आर हैविंग नाउ व्हाट आई फील बिकॉज टाइम इज लेस मुझे जो लगता है कि दिस इशू हैज टू स्टार्ट फ्रॉम योर ओन फैमिली मुझे लगता है यूनिवर्सिटी में हम प्रोग्राम करते हैं करेंगे नुक्कड़ नाटक पोस्टर एग्जीबिशन डिस्कशन डिबेट वेबिनार दैट इज ओके फाइन बट व्हाट वी हैव टू डू दिस वैल्यू वी हैव टू
bring back again Indian jo culture tha hamara sanatan culture that our honorable minister honorable government Modi ji also you know wants that our culture should come back so we have to start from our own family and every institution there must have a zero tolerance the value based education mujhe lagta hai bahut zaruri hai aur main ye bhi kehna chahta hu ki school curriculum mein ये इम्पॉर्टेंट है कि अवेयरनेस देना तो ठीक है वर्क फॉर द स्टेक होल्डर्स विद एनजीओस अदर सिविल सोसाइटी इन द कम्युनिटी इन द यू नो सोसाइटी लेवल बट इफ यू डोंट गिव इन इन द सिलेबस तो इतना इम्पैक्ट नहीं होगा और इसको मुझे लगता है कंटिन्यूस सपोर्ट सिस्टम कंटिन्यूसली ऐसा नहीं हो कि एक दिन साल में एक दिन हमने ऑर्गेनाइज किया प्रोग्राम और नेक्स्ट डे वी फॉरगेट नो इट शुड बी कंटिन्यूस दैट कुड बी इंस्टीट्यूशन लेवल दैट कुड बी कम्युनिटी लेवल दैट शुड बी ग्राउंड लेवल एंड ऑल्सो आई वांट टू से मुझे लगता है कि जो एनफोर्समेंट एजेंसी है जो पुलिस डिपार्टमेंट सेंट्रल एक्साइज नार्कोटिक डिपार्टमेंट इनका बहुत बड़ा रोल होता है कि कहीं ना कहीं इसको बंद करना है टोटली शुड नॉट कम टू द इंडिया बाहर से जो आते हैं हम जानते हैं अफगानिस्तान पाकिस्तान के आते हैं जो नशा जो ड्रग्स ये कहीं ना कहीं हमको बंद करने का जरूरत है और इसके साथ एक और इशू जो जुड़ा हुआ है ट्रैफिकिंग फॉर गर्ल्स ये भी कहीं ना कहीं इसके साथ रिलेट है वो भी बंद करना जरूरी है और लास्टली मैं ये कहूँगा कि हर इंस्टीट्यूशन में हर डिपार्टमेंट अपना प्रोग्राम करे लेकिन अर्ली डिटेक्शन ऑफ ड्रग्स एंड देयर प्रॉम्प्ट ट्रीटमेंट विद रीसोशलाइजेशन दैट शुड बी अनदर मेजर यू नो एक्शन प्लान मुझे लगता है और ये नहीं करेंगे सिर्फ एक दिन में प्रोग्राम करके मुझे नहीं लगता कि इसके बंद कर पाएंगे जो ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर मोदी जी का जो सपना है और ऑनरेबल मिनिस्टर जो कहा भी और उसको रिस्पेक्ट करते हैं और मुझे लगता है कि हम इसके टुवर्ड्स हम एक साथ काम करेंगे हर इंस्टीट्यूशन हर सिविल सोसाइटी एक साथ काम करेंगे कंटिन्यूसली अवेयरनेस देंगे तभी मुझे लगता है हम नशा मुक्त भारत और से टू नो ड्रग्स हम पहुँच सकते Thank you so much for giving me this opportunity, sir. Thank you. Thank you. And we will have Professor Neelima Gupta now, Vice Chancellor, Harsingh Gaur Vishwavidyalay. Ma'am, if you are there. Yes, thank you. Thank you for unmuting us. I was waiting all the time. Honorable Minister for Social Justice, Dr. Viren Kumarji, who has delivered a wonderful talk. We feel inspired and in fact, we feel very proud that he's an alumni of this university. Our pride, hamari Vishwavidyalay ki wo shaan hai. Usi ke saath, we have the other ministers for state. We have the secretary, other vice chancellors and academicians and administrators. I feel delighted to share that we at Dr. Hari Singh Gaur Sagar University are determined to follow this motto ki hum log kisi bhi tarah se vishwavidyalay ko nasha mukt banaye abhi hal hi mein jab 31 mai ko ye karyakram hua tha to hum logon ne ek no tobacco day mein hum logon ne bahut bada ayojan kiya tha aur isi ke sath hum logon ne yahan par jo center point hai hamara vishwavidyalay ka wahan hum logon ne jaakar rally nikali thi aur aaj bhi hamare center point par jagah jagah par hum logon ne बोर्ड्स लगा रखे हैं नो टोबैको डे और हम लोग इसको एक मूवमेंट की तरह चला रहे हैं आई फुल्ली अग्री दैट वी कैन नॉट रिमूव टोबैको इन अ डे लेकिन ये भी बताते हुए मुझे प्रसन्नता है कि इस दिन 31 मई को हमने एक लेख भी निकाला था जिसमें वी हैड मेंशन नॉट ओनली अबाउट द अब्यूजेस ऑफ टोबैको लेकिन जो लोग टोबैको से ग्रस्त हैं उनको कैसे हम नशा मुक्त कराएं उनकी आदत हम कैसे छुड़ाएं मैं माननीय मंत्री जी को ये पूरी रिपोर्ट भी भेजूंगी और आज ये जो हम लोग कार्यक्रम कर रहे हैं ये भी मैं रिपोर्ट भेजूंगी बहुत ब्रीफ में मैं बताना चाहती हूँ कि इसमें जो हम लोग आयोजन कर रहे हैं एक नुक्कड़ नाटक हम कर रहे हैं रैली का आयोजन कर रहे हैं स्थानीय पुलिस एवं प्रशासन के माध्यम से जागरूकता का अभियान कर रहे हैं नशे से आजादी के लिए विश्वविद्यालय स्वास्थ्य एवं स्वच्छता विभाग द्वारा उपलब्ध हेल्पलाइन नंबर पर परामर्श आदि का कार्यक्रम हम लोग कर रहे हैं स्टूडेंट्स क्लब का हमने गठन कर दिया है संचार माध्यमों के माध्यम से नशा मुक्ति अभियान चला रहे हैं स्थानीय स्तर पर युवाओं महिलाओं के लिए जन जागरूकता अभियान चला रहे हैं और जैसा मैंने अभी बताया कि हम पूरे परिसर में और दीवारों पर ये स्लोगन लगाकर एक मूवमेंट चलाकर एक अभियान चलाकर जिससे हमारे हर छात्र में हर फैकल्टी मेंबर में एक ये भाव आए कि हमें यूनिवर्सिटी
सोसाइटी में हमें टोबैको का सेवन नहीं करना है। और इसी तरह से हमें ये एक समस्या है, विश्वविद्यालय ये मानता है कि ये एक समस्या यदि है तो समाधान भी हमारे ही हाथों में है और इस दिशा में हम लोग काम कर रहे हैं। ये भी बताते हुए मुझे प्रसन्नता है कि हम लोग एक पाठ्यक्रम हम लोग का तैयार है नशा मुक्त व्यक्ति और समाज की अवधारणा पर आधारित, ये एक 2 क्रेडिट का पाठ्यक्रम है। और इसी के साथ जैसे मैं बोल रही हूँ, मैं देख रही हूँ कि हर विश्वविद्यालय में अधिकारीगण बैठे हुए हैं, कुलपतिगण बैठे हुए हैं, मुझे ये जानकर बहुत प्रसन्नता आपके साथ हो रही है कहते हुए कि मेरे साथ समस्त छात्र छात्राएं बैठे हुए हैं जो इस मूवमेंट का एक हिस्सा हैं। और इसी के साथ हम लोग पर्यावरण अध्ययन विषय, समुदाय आधारित विषय सेवा, ग्रामीण विकास अध्ययन, भौतिक और मूल्य शिक्षा, नशा मुक्त अभियान में भागीदारी की और एक्सपीरियंशियल लर्निंग और कौशल विकास से इसको जोड़ने का हम लोग का एक हम लोग इसका प्रयासरत हैं। और मैं आशा करती हूँ कि माननीय मंत्री जी के निर्देशन में जो उन्होंने एक ये मूवमेंट चलाया है, और मैं इस मिनिस्ट्री को बधाई भी देना चाहती हूँ कि पूरे देश में आज 600 से ज़्यादा लोग इस अभियान से जुड़े हुए हैं, हम भी आपके साथ जुड़े हुए हैं और आपको आश्वासन देते हैं कि भारत को नशा मुक्त बनाने में डॉक्टर हरि सिंह गौड़ विश्वविद्यालय अपना पूरा पूरा सहयोग प्रदान करेगा। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। थैंक यू मैम, थैंक यू सो मच। इट वॉज डिलाइटफुल टू लिसन टू यू एंड इंटरैक्ट विथ यू। नाउ आई कॉल अपॉन प्रोफेसर अंबरीश कुमार महाजन फ्रॉम सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ हिमाचल प्रदेश धर्मशाला। गुड मॉर्निंग, नमस्कार। आदरणीय मिनिस्टर ऑफ सोशल जस्टिस श्री रविंद्र कुमार जी, अदर डिग्निटीज सिटिंग ऑन द डायस, ऑनरेबल वाइस चांसलर्स हु आर कनेक्टेड टू दिस प्रोग्राम एंड स्टूडेंट्स, आई एम फर्स्ट थैंकफुल टू प्रोफेसर एस पी बंसल, ऑनरेबल वाइस चांसलर हु हैज गिवन मी दिस अपॉर्चुनिटी ड्यू टू हिज प्री ऑक्यूपेशन टू ज्वाइन दिस प्रोग्राम। As the previous speaker, Professor R.P. Tiwari, has mentioned that the Punjab is a very vulnerable state and we are close to the Punjab region, and the responsibility of the central ministry becomes more to protect our areas and our students and our villagers from this evil. So under this program, the central ministry, Department of Social Work, has been engaged since its inception, and we have been imparting the education as well as awareness programs among the communities. Number of NGOs has been involved in this by these universities, like Waste Warrior Agencies, Educare India, Gunjan Organizations, Sports Authority of India, Educare India Kangra, and then Gunjan, then Sports Authority. Then they have also conducted a number of programs in association with the state administration, and they have also given the awareness programs to the police personnel and prisoners. Number of activities are being performed by the universities, social work department, among the different departments as well as the communities around. Since the university has 3 campuses around, so number of villages are around our campuses, and this department has been engaging along with the NSS students and different villages in awareing the areas and villagers to please keep away yourself from the drug abuse. At present, under this Azadi Ka Amrit Mahotsav on 75th Independence Day, there are a number of activities has been organized from 1st to 4th August. And still more has to organized, because there are 30 activities has been listed, and out of 30 activities, 29 activities have been underway, and some of them have been organized and some are on place. Number of students have joined in this program from the Central University of Himachal Pradesh, and presently number of students have been in the villages for creating awareness against signature campaign. And panel discussion is undergoing at Dera campus. Career counseling video making competition is going on. Then poster making competition is going on at Dera campus and at Shapur campus.
Then in the next days, poetry competitions and focus group discussions will also be held. As I have seen that the presentation from the MP government, and I'm very happy to share that our university is also running in the same format and giving the awareness campaigns in among different students as well as the community around us. Because our main aim is to protect our areas and students and community in Himachal Pradesh from the Punjab area, which is more vulnerable to the drug abuse. So with this, I thank you all for listening to me, and I'm happy to congratulate our staff from the social work department who has been really working thank very you, hard. Thank you so in much. This. Thank you. Thank you. Thank you, Professor Ambarish. Please. We have with us Lieutenant General MD Venkatesh, Vice Chancellor of Manipal Academy of Higher Education. Thank you, madam. Thank you very much. Honorable Union Minister. I would request the Vice Chancellor of Manipal University. Thank you very much, Madam. Honorable Union Minister of Social Justice and Empowerment, Dr. Virendra Kumar, Ministers of State of the Department, Ministry of Social Justice and Empowerment, officials from the Ministry, all the Vice Chancellors, faculty, students who are attending this function. I consider this as a very, very important event in the progress towards eradicating drug abuse in the country. We were privileged that we were selected as one of the universities to carry forward the Nasha Mukta Bharat Abhiyan started by the Ministry of Social Justice. And over the last more than a year, the university has undertaken various activities towards eradicating drug abuse within the campus and also in the entire district of Udupi by interacting with the student groups, interacting with the local communities. A large number of activities have been conducted over the last 1 year. Substance abuse is amongst the most complex problems that we face today, with wide-ranging impact on the well-being of our students in particular and the community in general. Since this addiction or dependence begins at a very young age, we feel it is very important that our student leaders take the lead and educate their peers and initiate the process of resisting substances. With this, we created student leaders, a large group of them, who are involved in this process of educating, in the process of educating the not only their own peers, but also the community around us. A large number of activities that have taken place, and which included large number of competitions and also sensitizing and initiating the ill effects of drug abuse at schools, at colleges, at community level, at Anganwadis, at primary health centers. So the entire 1 year activity has been, will be brought to your notice by our Director of Student Affairs, Dr. Geeta Maya. However, at this instance, I wish to place on record my sincere gratitude to the Ministry of Social Justice and Empowerment for reposing faith in Mahe and entrusting us with this Nasha Mukta Bharat Abhiyan project. It's an honor, sir, and I would assure you that this Mahe has taken this on a mission mode, and we will continue to work in this direction to ensure that our campus, our community, and our country is free of this menace of drug abuse. Now I would request our Director of Student Affairs to briefly tell us about the activities that have been carried out by Mahe. Thank you very much, and Jai Hind. Thank you so much, Lieutenant General D. Venkatesh. Professor Geeta Maya, we can hear you out a little later, please. Yes, sir. Yes, ma'am. Thank you. And now I would like to call Adrika, Ms. Adrika from Manipal University, Udupi. Yes, ma'am. Yes. Adarniya Mantri Ji, Dr. Virendra Kumar, evam sabhi atithi gad. Mera naam Adrika hai aur main Manipal Academy of Higher Education ki chhatra hoon. Main maniye Mantri Ji, Samajik Nyay aur Adhikarita Mantralay aur hamare Nasha Mukt Bharat Abhiyan ko इस अवसर के लिए धन्यवाद देती हूँ। माननीय मंत्री जी, युवाओं में बढ़ रहे मादक पदार्थों के सेवन और उसके परिणाम की जानकारी ने मुझे नशा मुक्त भारत अभियान में भागीदार होने के लिए प्रेरित किया और इस अभियान के साथ मेरा सफ़र डिपार्टमेंट ऑफ स्टूडेंट अफेयर्स माहे के अंतर्गत प्रारंभ हुआ। डॉक्टर गीता मैया जी, जो माहे में इस अभियान का प्रतिनिधित्व कर रही हैं,
उनके मार्गदर्शन में हमने उडुपी को नशा मुक्त बनाने के लिए कई सारे कदम उठाए। पिछले वर्ष हम सभी युवा प्रतिनिधियों को पीयर सपोर्ट वर्कशॉप्स के द्वारा नशे की लत से जूझ रहे विद्यार्थियों के आइडेंटिफिकेशन और काउंसलिंग के लिए प्रशिक्षित किया गया। इस वर्ष भी हमने करीब 20 गांवों में फ्लायर वितरण का कार्य किया, जिसके दौरान हमने वहां रह रहे स्थानीय लोगों को निःशुल्क काउंसलिंग जैसी सुविधाओं के बारे में अवगत कराया। इसके अलावा हमने उडुपी और आसपास के गांव के शैक्षणिक केंद्रों में नशा के विरुद्ध बड़े ही रचनात्मक तरीके से जागरूकता फैलाने का प्रयास किया। संगीत, नृत्य, मेडिकल कैंप्स और नाटक के साथ साथ युवाओं का ध्यान खेल और ध्यान की तरफ आकर्षित करने के लिए हमने भव्य कार्यक्रम जैसे कि मणिपाल फाइट नाइट, जो कि एक बॉक्सिंग प्रतियोगिता थी, का भी आयोजन किया। इस अभियान के अंतर्गत हमने माहे के प्रत्येक कॉलेज में नशा मुक्त क्लब का उद्घाटन किया है। इन क्लब्स के माध्यम से हम सब युवा प्रतिनिधि अधिक से अधिक विद्यार्थियों को नशा मुक्त भारत अभियान का हिस्सा बनाने के प्रयास में हैं। विश्वविद्यालय के मार्गदर्शन में हम समय समय पर इन क्लब्स में ग्रुप डिस्कशंस एवं अन्य प्रतियोगिताओं का आयोजन करते हैं। माननीय मंत्री जी, इस अभियान में भागीदारी मात्र ने न सिर्फ मेरे भीतर देशभक्ति की भावना को सशक्त किया है, अपितु भविष्य में मुझे समाज कल्याण के लिए कार्य करने के लिए भी प्रेरित किया है। माननीय मंत्री जी, मैं उडुपी की टीम की तरफ से आपको और मंत्रालय को आप सभी के निरंतर मार्गदर्शन और सहयोग के लिए आभार प्रकट करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आज़ादी के इस अमृतकाल में नशा मुक्त भारत अभियान के प्रयासों को पूरे देश में सफलता मिलेगी। जय हिंद। Adhika, you are always an active participant of all the activities. Yes, ma'am. Activities of Nasha Mukti Bharat Abhiyan. Wonderful having you here, Adhika. Thank you, ma'am. On behalf of all of us present here, I would like to thank our Vice Chancellor, Lieutenant General Dr. M.D. Venkatesh, for being present here with us today. In spite of his busy schedule, unfortunately, he had to leave a little early. But thank you, sir, for being part of this event. I would like to thank all other dignitaries who have been invited for being part of this event, and all those participants of all the competitions, especially our quiz competition. We have 10 students here, your faculty members who have come with you. Mr. Lakshmi Narayan Nayak, who has bought us these amazing 75 stamp collections that he has done. Thank you so much for being part of this event. And all the students and staff of Mahi who have been part of this event, on behalf of all of us present here, I sincerely thank you all. That's the right answer. Team D gets 10 points. Okay, so this we come to the end of category, the first category, that was the Independence Day struggle. Next is, can you move to the next slide? Yeah, so this is the general knowledge category again. Okay, what are the three main organs of the Indian government? Lok Sabha, Rajya Sabha,